हाँ गाइज़, मेरी आँखें अभी तक ठीक नहीं हुई। आप देख सकते हो मेरी आँखें अभी भी औसी की औसी हैं। लेकिन गाइज़ वीडियो तो आपके लिए लानी थी गाइज़, इसलिए मैं दोबारा से चश्मा पहन लिया और आपके लिए दोबारा से मैं गाइज़ वीडियो लेके आ गया हूँ। तो गाइज़ मैंने एक बार 30,000 का गेमिंग पीसी बिल्ड किया था। तो उसमें गाइज़ मुझे इंस्टाग्राम में 2-3 जन ने मैसेज किया था, बोला था कि भाई बजट तो हमारा 30,000 का है, लेकिन दिक्कत क्या पता है कि 30,000 में पूरा बिल्ड चाहिए। मतलब हमें मॉनिटर भी चाहिए, गेमिंग कीबोर्ड भी चाहिए, गेमिंग माउस भी चाहिए और एक गेमिंग पीसी भी चाहिए। मतलब ऑल इन वन एक फुल सेटअप चाहिए ना 30,000 में। तो मैंने बोला क्यों नहीं यार, आप मेरे क्रेजी टेक गौरव मतलब मेरे चैनल पे आए हो, तो क्यों नहीं यार, आपके हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन मेरे पास रहता ही है। तो गाइस इसलिए मैं इस वीडियो में लेके आ गया गाइस आपके लिए 30,000 का फुल गेमिंग पीसी बिल्ड। मतलब इसके अंदर हम एक ऐसा बिल्ड करने वाले जिसके अंदर आपको 30,000 का गेमिंग पीसी मिलेगा जो कि RGB के साथ होगा। साथ ही साथ में गाइस आपको बोल सकते हो गेमिंग कीबोर्ड भी मिलेगा, गेमिंग माउस भी मिलेगा, साथ ही एक मॉनिटर भी मिलेगा। तो गाइस शुरू करते हैं शुरू। सो गाइस बात करें प्रोसेसर की ना, तो उसके अंदर हम जो प्रोसेसर यूज करने गाइस वो आता है हमारे पास Ryzen की तरफ से। हम इसके अंदर यूज करने Ryzen 3 3200G। गाइस ये जो प्रोसेसर है गाइस, एक्चुअली प्रोसेसर नहीं, एपीयू होता है क्या, एक्सेलरेटेड प्रोसेसिंग यूनिट। मतलब इसी के अंदर गाइस आपको एपीयू है, मतलब अब इसी के अंदर आपको एक ग्राफिक्स कार्ड भी मिलता है डिस्क्रीट, साथ ही साथ में गाइस आपको इसमें प्रोसेसर भी मिलता है। मतलब बोल सकते हो जो जिनका बजट नहीं रहता ना अलग से ग्राफिक्स कार्ड लगाने का, और आपको पता ही है गाइस अभी मार्केट ऐसा ही है, 30,000 का सेटअप छोड़ो, आप एक ग्राफिक कार्ड लेने जाओगे तो वो आपको 30,000 का पड़ जाएगा। तो इसके इस चलते गाइस इसके अंदर हम एक एपीयू यूज करने वाले, लेकिन दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है। इसके अंदर आपको वेगा ग्राफिक्स मिल जाता है जो कि आपको इजीली 1080p लेवल की गेमिंग करा देंगे। इसके अंदर आप GTA वैलोरेंट जैसे गेम 1080p पे इजीली खेल लोगे, किसी तरह की आपको दिक्कत नहीं होगी। तो गाइस इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लेना AMD का 3200G। गाइस ये प्रोसेसर मार्केट में थोड़ा सा मुश्किल है मिलना, हाँ लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं है, ढूंढोगे तो आपको इजीली अवेलेबल हो जाए। सो गाइस बात करूं प्रोसेसर की ना, तो प्रोसेसर के लिए इसके अंदर हम यूज करने वाले हैं A320M मदरबोर्ड। गाइस मैं आपको बता दूं मदरबोर्ड का मैं आपको मॉडल नंबर बता रहा हूं। गाइस आपके बोल सकते हो लोकल मार्केट में आपको जो सस्ता पड़े ना आप वो ले सकते हो। MSI आपको सस्ता पड़ता है, आप MSI ले सकते हो, आप गीगाबाइट ले सकते हो, आप Asus ले सकते हो, आप गैलेक्सी ले सकते हो। आपको जो भी मदरबोर्ड A320 चिपसेट वाला सस्ते से सस्ते में मिल जाएगा वो आप उठा लेना। हाँ मैं आपको एक चीज और रिकमेंड करूंगा, इस गैलेक्स के नीचे मत जाना, गैलेक्स से ऊपर ही रहना। मतलब गैलेक्स, MSI, Asus ऐसी कंपनी लेना। ऐसी कोई अननोन ब्रांड जो कि आपने आज तक नाम ही सुना, ऐसी कोई ब्रांड का मत लेना। हो सकता है वो फीचर में आपको दिक्कत दे दे, इसलिए आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक अच्छी सी नोन ब्रांड का बोल सकते हो गैलेक्स का या MSI का गीगाबाइट का A320M मदरबोर्ड ले लेना। चिपसेट में आपको दोबारा बता देता हूँ, A320M वाला चिपसेट वाला मदरबोर्ड आप ले लेना, जो भी आपको लोकल मार्केट सस्ते सस्ते में मिल जाए। गाइस बात कर रैम की, तो पता है आपको रैम है वही यूज करता हूँ, फिर से गाइस वही यूज करेंगे दोबारा से। डाटा की D30 रैम 3000 मेगाहर्ट्ज वाली सिंगल स्टिक यूज करेंगे 8GB की, जो कि 3000 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक होके आती है। थोड़ा बहुत ओवरक्लॉक चाहो तो कर सकते हो रैम को, वरना गाइस 3000 इनफ है, 3000 पे ही चलाना, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, अच्छे परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। और ये डाटा की है 8GB की रैम और 3000 मेगाहर्ट्ज की। दोबारा बता दे रहा हूँ, प्राइसिंग की बात करो तो आपको 3000 के अंदर इजीली मिल जाएगा, बोल सकते हो 2500 से 2800 के अंदर अंदर आपको अवेलेबल हो ही। गाइस बात करें स्टोरेज की, तो हम स्टोरेज के अंदर दोबारा से गाइस SSD यूज करेंगे। 240GB का SSD हम इसके अंदर यूज करने वाले हैं। कोई भी कंपनी का आप ले लेना, किस तरह की दिक्कत आपको नहीं होगी। मैं आपको रिकमेंड करूंगा क्रूशियल, जेब्रॉनिक्स या सैमसंग या जो भी आपको अवेलेबल हो जाए, 2200 से 2500 की इजीली आपको अवेलेबल हो जाएगी 240GB की SSD। तो गाइस याद से ले लेना, भूलना मत। मैं आपको रिकमेंड क्यों कर रहा हूँ SSD, इसलिए गाइस रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि गाइस हार्ड डिस्क लोगे, एक टीबी की महंगी भी पड़ेगी और उतनी अच्छी आपको बस परफॉर्मेंस नहीं निकाल के देगी। स्टोरेज तो ज्यादा मिल जाएगा लेकिन आपका पीसी स्नैपी नहीं रहेगा, इसलिए आपको रिकमेंड करूंगा 240GB की SSD लेना, पीसी आपका बहुत ज्यादा स्नैपी हो। गाइस बात करूं पावर सप्लाई की, तो गाइस के अंदर पावर सप्लाई हम जो यूज करने लगे वो आता है गीगाबाइट की तरफ से। गाइस गीगाबाइट का पावर सप्लाई आता है जो कि 450 वाट का है, और पता है मैं आपको वो क्यों रिकमेंड करूंगा। जिसको रिकमेंड करें एक सिंगल रीजन यही है गाइस, उसके अंदर आपको बोल सकते हो 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफिकेशन मिलता है। 2500 के अंदर ऐसा कोई PSU नहीं आता जो कि 450 वाट का हो और आपको इस असेट में सर्टिफिकेशन के साथ आता हो, 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफिकेशन के साथ आता हो। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि गाइस गीगाबाइट का लेना, 450 वाट की है, आपको 2200 रुपए में इजीली अवेलेबल हो जाएगी। और आगे चल के गाइस इसके अंदर आप कोई अच्छा सा ग्राफिक्स कार्ड लगाते हो तो भी ये झेल लेगा, किस तरह को दिक्कत नहीं होगी, आपको कोई भी पावर सप्लाई का अपग्रेड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। गाइस बात करें कैबिनेट की, तो गाइस कैबिनेट के लिए आपके पास 2 से 2500 रुपए का बजट है, जिसके अंदर आप चिप्रोनिक्स ले सकते हो या एंटी स्पोर्ट का 100TG ले सकते हो या एंटी स्पोर्ट का 200TG ले सकते हो। गाइस मैं आपको 3-4 मॉडल बता दिया हूं, या आप चाहो तो अपनी मर्जी से या जेब्रॉनिक्स क्रोनस ले सकते हो, या जो भी गाइस आपको अच्छे से अच्छा मतलब आपको जो पसंद आ गया आप अपनी पसंद से ले सकते हो। गाइस जो पसंद होती है ना कैबिनेट को सब्जेक्टिव रहती है, किसी को कुछ और पसंद आता है, किसी को कुछ और पसंद आता है। इसलिए मैं आपको बता दूं गाइस कि आप जो भी चाहो वो ले सकते हो। 2,500 का आपके पास हाथ में बजट है, आपको जो भी अच्छा सा बोल सकते हो RGB कैबिनेट मिला आप ले लेना, किसी भी तरह की दिक्कत नहीं है। गाइस बात करो ना मॉनिटर की, तो आपको भी पता है 10,000 का तो खाली गेमिंग मॉनिटर है, इसके गेमिंग मॉनिटर नहीं यूज कर पाएंगे। इसके अंदर में एक नॉर्मल मॉनिटर यूज करेंगे जो कि जेब्रॉनिक्स तरफ से आता है, 18 इंच का आता है, 3000 इसकी प्राइस है। मैं आपको फिर से बता दूंगा 720p मॉनिटर है जेब्रॉनिक्स का, जिसकी प्राइस आपको 3000 के अराउंड में अवेलेबल हो जाएगा। 18 इंच इसका साइज मिलेगा और 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट इसके अंदर आपको मिल जाएगी, और आपको गेमिंग कराने के लिए काफी है। मतलब अभी स्टार्टिंग है 720p लेवल की गेमिंग कर रहे हो तो इसलिए आपको करा देगी, किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। मैं आपको यही मॉनिटर रिकमेंड करूंगा, वरना आपके पास अगर LED टीवी भी है तो आप वो भी यूज कर सकते हो, आपके कुछ पैसे
बच। गाइस बात करो गेमिंग माउस और गेमिंग कीबोर्ड की, तो गाइस इसके अंदर में कॉम्बो यूज करेंगे, जो कि कॉम्बो आता है बोल सकते हो एंटी स्पोर्ट की, जो कि मैं काफी टाइम से यूज कर रहा हूं। आपको पता होगा कि मैंने 1-1.5 साल पहले तकरीबन एक एंटी स्पोर्ट का, अगर आप मेरे रेगुलर सब्सक्राइबर हो तो आपको पता होगा, एक एंटी स्पोर्ट का बोल सकते हो गेमिंग कॉम्बो रिव्यू किया था, जो कि मैं आज भी यूज कर रहा हूँ, मस्त मक्खन चल रहा है। तो वही मैं भी आपको रिकमेंड करूँ कि एंटी स्पोर्ट का KM500 ले लेना, जो कि 1000 रुपए से 1100 रुपए के बीच में अवेलेबल हो जाएगा। और ये बहुत ही तगड़ा RGB है, RGB के साथ है, तो किस तरह की दिक्कत नहीं होगी, आप Amazon जाकर देख सकते हो। इसमें फुल आपको RGB सब मिल जाती है, इसकी बटन पे उठे हुए, तो अगर यूज करोगे तो बड़ा मजा आपको आएगा और एक बहुत ही अच्छे गेमिंग वाइब भी आपको प्रोवाइड करेगी। सो गाइस ये गेमिंग सेटअप आपको कैसा लगा जरूर से जरूर कमेंट करके बताना। और गाइस आप देख सकते हो ऐसी कंडीशन में भी गाइस मैं वीडियो बना रहा हूं, तो गाइस प्लीज से प्लीज वीडियो को लाइक कर देना गाइस, साथ ही साथ में गाइस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, और हमेशा की तरह जो पहला कमेंट करेगा उसको मैं कर दूंगा पिन। ये कुछ डाउट हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। तो बस गाइस था, थैंक यू।